الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين نبينا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله يأمركم أن تؤدوا الأمانات إلى أهلها. وقال الله تعالى: إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا. وعن أنس رضي الله عنه قال: فلما خطبنا رسول الله صلى الله عليه وسلم إلا قال: لا إيمان لمن لا أمانة له، ولا دين لمن لا عهد له، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. قابل احترام بزرگوں، عزیز دوستوں اور دینی بھائی، اسلام ایک مکمل دستور حیات ہے. زندگی گزارنے کے ہر شعبے میں ضابطہ اور قاعدہ اور قانون شریعت مطہرہ نے ہمارے سامنے پیش کر دیا. کوئی ایسا کام نہیں، کوئی ایسی اچھی عادت اور ایسی اچھی صفت نہیں جس کو فطرت کے اعتبار سے، طبیعت اور مزاج کے اعتبار سے نیک سمجھی جا رہی ہو، خوبی والی صفت سمجھی جا رہی ہو. اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے اور واسطے سے ہمیں اس کے کرنے کا حکم دیا، اس کو اپنی زندگی میں داخل کرنے کی تعلیم نہ دی. ایسی کوئی اچھائی نہیں، ہر نیکی کا شریعت نے ہمیں حکم دیا ہے. اور ہر وہ عادت اور ہر وہ صفت جو طبیعت اور مزاج کے اعتبار سے بری سمجھی جاتی ہے، فساد اور بگاڑ والی سمجھی جاتی ہے، شریعت مطہرہ نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے اور واسطے سے ہم کو ایسی عادتوں سے، ایسی برائیوں سے روک دیا. انہی اچھی عادتوں میں سے ایک عادت امانت داری، جو ایک اچھی صفت ہے. اس کے مقابلے میں خیانت کرنا اور دھوکہ دینا یہ بری عادت ہے، بری صفت ہے. امانت داری ایک ایسی اچھی عادت ہے، ایک ایسی اچھی صفت ہے جو تمام انبیاء کرام علیہم السلامات و تسلیمات میں مشترکہ طور پر پائی جاتی ہے. قرآن کریم میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے جگہ جگہ پر انبیاء علیہ السلام نے اپنی قوم کو اللہ کی عبادت کی طرف بلایا، اس کا تذکرہ کیا. تو جہاں جہاں نبی نے اپنی قوم کو اللہ کی طرف بلایا اور اللہ کی اطاعت اور فرما برداری کرنے کی دعوت دی، وہاں ساتھ میں ہر نبی نے اپنی دو عادتیں، دو خوبیاں بیان کی: انی لکم رسول امین فاتقوا اللہ واطیعون. جگہ جگہ قرآن میں ذکر کیا گیا ہے. ہر نبی اپنی قوم کو یہ بتلا رہے ہیں کہ میں تمہیں پیغام پہنچانے والا ہوں، امانت دار. اللہ تبارک و تعالیٰ کی جانب سے جن پیغامات کے پہنچانے کا مجھے حکم دیا جا رہا ہے، میں صرف اور صرف
बातों को आप तक पहुंचा रहा हूं। सबसे पहले सिफत बयान की रसूल कि मैं अल्लाह का वासी हूं, पैगाम को पहुंचाने वाला हूं, अपनी तरफ से कोई बात नहीं पहुंचाता हूं। और अल्लाह के कारामात को जो पहुंचाता हूं उसमें अमानतदारी से काम करता हूं, किसी भी तरह की खयानत और किसी भी तरह की कमी ज्यादती नहीं करता कि जिन पैगामात के पहुंचाने का हुक्म दिया हो उसमें कमी कर दी हो या उसमें ज्यादती कर दी हो, बड़ा चढ़ा करके पेश कर दिया हो, ऐसा नहीं है। हर नबी ने अपनी ये आदत और सिफत बयान की कि वो अमानतदार। यही अमानतदारी वाली सिफत अल्लाह तबारक व तआला ने अपने नेक बंदों की बयान की, वल्लज़ीना हुम लिअमानातिहिम वअहदिहिम राऊ। अल्लाह के नेक बंदे कुरान करीम में कामयाब होने वाले बंदों के औसाफ जिक्र किए, उसमें ये वस्फ ये आदत खास तौर से जिक्र की कि वो लोग अपनी अमानतों का और अपने अहदो पैमान का पासोलिहाज रखने वाले। और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अंदर ये अमानतदारी वाली सिफत इतनी ज्यादा पाई जाती थी, इतनी ज्यादा पाई जाती थी कि दुश्मन भी आपको सादिक और अमीन, सच्चा और अमानतदार कहकर के पुकारते। शेख अली तंतानी रहमतुल्लाह अलैह मिस्र के बहुत बड़े आलिम गुजरे हैं, फरमाते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी का एक वाकया ऐसा है कि जिनकी जानिब हम तवज्जो नहीं देते, जिनकी हमारे नजदीक बहुत ज्यादा अहमियत नहीं है, हालांकि ये ऐसा वाकया है कि तारीख को पढ़ने से पता चलता है कि ऐसा वाकया शायद ही किसी और आदमी के साथ पेश आया हो, जो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ पेश आया, किसी और के साथ पेश नहीं आया। वो क्या वाकया है? अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्का मुकर्रमा से मदीना मुनव्वरा हिजरत फरमा रहे हैं। दोपहर के वक्त में जब कैलूला का वक्त है, हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु अन्हु के घर पहुंच करके अल्लाह तबारक व तआला का हुक्म सुनाते हैं कि हमें हिजरत करना है, आपको भी साथ में चलना है। उस मौके पर अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास दुश्मनों की अमानतें रखी हुई। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत अली रज़ियल्लाहु अन्हु को हुक्म दिया कि रात को आपको मुझे मेरे बिस्तर पर सोना है, और जब मैं मदीना मुनव्वरा चला जाऊं तो आपको मक्का वालों की सारी अमानतें पहुंचा करके मेरे पास मदीना मुनव्वरा पहुंचना है। रात के वक्त में दुश्मनों ने अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मकान को घेर लिया, आपके घर का पहरा डाल दिया, और सारे दुश्मन ये साजिश कर रहे हैं, ये प्लानिंग बना रहे हैं कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फजर की नमाज के लिए निकले और हम आप पर हमला कर दे और नौज़ बिल्लाह आपको कत्ल कर। ये तारीख का एक ऐसा अजीब वाकया है कि वो लोग जो आप अलैहिस्सलाम के खून के प्यासे हैं, आप अलैहिस्सलाम के दुश्मन हैं, आप अलैहिस्सलाम के कत्ल की साजिशें कर रहे हैं, इतनी सख्त आपसे नफरत करने वाले, इतनी ज्यादा दुश्मनियां आपके साथ रखने वाले, आप अलैहिस्सलाम को अपनी अमानतें, अपनी कीमती चीजें, अपने माल और अपने खजाने आप ही के सुपुर्द कर रहे हैं। ऐसा वाकया तारीख में कहीं नजर नहीं आया कि दुश्मन ने अपने खजाने और अपने माल को उसी दुश्मन के सामने पेश कर दिया। तो वह अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अंदर यह सिफत, यह आदत कितनी ज्यादा पाई जाती होगी।
यही वजह है कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अमानतदारी को ईमान का हिस्सा करार दिया। हजरत अनस इब्ने मालिक रज़ियल्लाहु अन्हु फरमाते हैं, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बहुत कम ऐसा होता कि हमें खुतबा दे रहे हो और ये बात पेशा देना फरमाते हो, ला ईमान लिमन ला अमानत लहु, उस शख्स का ईमान नहीं जिसके अंदर अमानतदारी की सिफत न हो, वला दीन लिमन ला अहद लहु, और उस शख्स का कोई दीन नहीं, उस शख्स का कोई मजहब नहीं जिसके अंदर अहद पैमान के पूरा करने की आदत और सिफत मौजूद है। गोया इंसान का ईमान उस वक्त तक मुकम्मल नहीं हो सकता जब तक के उसके अंदर अमानतदारी की सिफत न पाई जाए, और अमानतदारी की सिफत उस वक्त पाई जाएगी जब इंसान की जिंदगी में अल्लाह का डर तक्वा हो। बुखारी शरीफ में एक वाकया जिक्र किया गया है, हजरत अबू हुरैरा रजी अल्लाह अन्हु की रिवायत, फरमाते हैं अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि एक आदमी ने दूसरे शख्स को अपनी एक जमीन बेच दी, सौदा हो गया, खरीदने वाले ने जमीन को अपने कब्जे में ले लिया। उसके बाद जब उसने उस जमीन को खोला तो उसमें से सोने की थैलियां, सोने के खजाने निकल आए। अब खरीदने वाला शख्स ये सारा सोना लेकर के उस बेचने वाले आदमी के पास पहुंचा कि मैंने आपके पास से जमीन खरीदी है, सोना नहीं खरीदा है, लिहाजा ये सोना आप ले लीजिए। बेचने वाला आदमी कह रहा है कि मैंने आपको जमीन बेच दी है, जमीन में जो कुछ है वो सब तुम्हारा है, मैं अब इस सोने को नहीं ले सकता हूं, ये सोना तुम ही अपने पास रख। ये अजीब वाकया, लोग इस बात में झगड़ते हैं कि किस तरह दूसरों से माल वसूल किया जावे, ज्यादा माल हासिल किया जावे, जबकि ये झगड़ा इस बात पर था कि कैसे दूसरे तक उसका माल और उसका हक पहुंचाया जाए। दोनों ने तीसरे आदमी को हकम बनाया, फैसल बनाया, जज बनाया कि हमारे दरमियान इस झगड़े का फैसला किया जाए कि अब क्या करना। जिस आदमी को हकम और फैसल बनाया गया था, जज बनाया गया था, उसने दोनों से ये पूछा कि तुम्हारी कोई औलाद है? एक ने कहा कि मेरा एक जवान लड़का, दूसरे ने कहा कि मेरी एक जवान बच्ची। फैसला करने वाले ने यह फैसला कर दिया कि इन दोनों जवान लड़के और लड़की का आपस में निकाह कर दिया जाए और जो सोना है वो इनके सुपुर्द कर दिया जावे और वो लोग उसको इस्तेमाल करें। जिंदगी में अल्लाह का डर, कयामत के दिन अल्लाह के सामने पेशी का इस्तेहज़ा, तो इस बात में झगड़ रहे हैं कि कैसे मैं दूसरे तक उसकी अमानत पहुंचा दूं। इसी वजह से कुरान में जहां अमानतदारी का हुक्म दिया है वहां साथ साथ अल्लाह से डरने का, तक्वा का भी हुक्म दिया है। वही वहदी लदी तुमी न अमानतहु वलियत्तकिल्लाह रब्बहु, और चाहिए कि पहुंचा दे अमानत को उसके मुस्तहिक तक और उस अमानत के पहुंचाने में अल्लाह से डरे। अमानत किसको कहते हैं? हम ये समझते हैं कि इस तरह हमारे जिम्मे, हमारे सर पर किसी का माल हो और वो दूसरों तक पहुंचाना बाकी हो, उसको मुस्तहिक तक पहुंचा देना, ये अमानतदारी, ये भी अमानतदारी है। मगर शरीयत मुतहरा ने अमानतदारी का जो मफहूम है वो सिर्फ इस हद तक महदूद नहीं है, सिर्फ माल का पहुंचाना यही अमानतदारी नहीं है, बल्कि अमानत का मफहूम बहुत वसी है। माल को उसके मुस्तहिक तक पहुंचाना ये भी अमानत है,
जिंदगी अल्लाह तबारक व तआला की जानिब से मिली हुई है, ये भी अल्लाह की अमानत है, जिसमें एक एक उज्व का सही तौर पर इस्तेमाल करना, अल्लाह की खुशनुदी में इस्तेमाल करना, अल्लाह की नाराजगी से बचाना, ये भी अमानतदारी। किसी जगह मुलाजमत कर रहे हैं, मुलाजमत के अवकात को पाबंदी के साथ अदा करना, उसमें किसी भी तरह के झूठ और धोखे से अपने आप को बचाना, ये भी अमानतदारी है। तिजारत कर रहे हैं, कारोबार कर रहे हैं, उसमें भी अमानतदारी है। जिंदगी गुजारने के हर शौबे में हमें अमानतदारी का हुक्म दिया गया है। इन्नल्लाह यअमुरुकुम अन तुअद्दुल अमानात इला अहलिहा। कुरान कहता है अल्लाह तुम्हें हुक्म दे रहा है कि तुम अमानतें उनके मुस्तहिकों तक पहुंचा दो। यह आयत उस वक्त नाजिल हुई जब अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को यह हुक्म हुआ फतह मक्का के मौके पर कि आप काबतुल्लाह की चाबी, काबतुल्लाह के जो पहले निगरान थे उस्मान इब्ने तलहा शैबी रज़ियल्लाहु अन्हु, उन तक पहुंचा दें। अब काबतुल्लाह की चाबी उस वक्त की काबतुल्लाह को खोलने और बंद करने की खिदमत ये कोई मान नहीं था, एक तरह का अहदा और मनसब था। कुरान ने उसको भी अमानतदारी से ताबीर किया, और सिर्फ अमानत नहीं बल्कि अमानात जमा के साथ बहुवचन के साथ जिक्र किया कि अमानतें उनके मुस्तहिकीन तक पहुंचा दो, और इशारा फरमाया कि अमानतों की बहुत सारी किस्में। कुरान करीम में हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम का और सुलेखा का मशहूर वाकया बयान किया गया है, हमने बार बार उसको सुना है कि सुलेखा ने हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम को वफाने की, फुसलाने की और बदकारी पर मजबूर करने की कोशिश की। हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम ने जवाब में यह कहा महारब्बा अल्लाह की पनाह, मैं ऐसा काम नहीं करता, इन्नहु रब्बी अहसन मथवाय, मेरा आका ने मेरे साथ बहुत ज्यादा उसने सुलूक किया है, अच्छा बर्ताव किया है। अजीज मिस्र ने उसके बाद वो वाकया लंबा है, हम बार बार सुनते हैं कि दरवाजे खुल गए और फिर यूसुफ अलैहिस्सलाम पर तोहमत लगी, और फिर यूसुफ अलैहिस्सलाम को एक अरसे तक जेल में कैदखाने में रहना पड़ा, और फिर कैदखाने से एक अरसे के बाद जब उन्होंने एक कैदी को ख्वाब की ताबीर बयान की, उसके बाद उनको कैदखाने से बाहर लाया गया। उस वक्त उन्होंने अजीज मिस्र के सामने जहां अपनी इज्जत और पाकदामनी का जिक्र किया कि मैंने जुलेखा के साथ किसी तरह का कोई गलत काम नहीं किया था, उस मौके पर उन्होंने जो अल्फाज कहे हैं वो ये हैं, ذلك ليعلم اني لم اخذه بالغيب وان الله لا يهدي كيد الخائنين। ये सारी अपनी सफाइयां मैंने अजीज मिस्र के सामने, वक्त के बादशाह के सामने इसलिए पेश की है ताकि उसको भी ये मालूम हो जावे कि मैंने किसी तरह की खयानत का इंतकाम नहीं किया है। अन्नी लम अखुदहु बिलगैब, उस अजीज मिस्र के गैर मौजूदगी उसके न होने की हालत में, वअल्लाह ला यहदी कैदल खाइनीन, मैंने कोई खयानत नहीं की है, और अल्लाह ताला खयानत करने वालों की चाल को, उनकी साजिशों को चलने नहीं देते हैं, नाकाम फरमा देते हैं। यहां एक इज्जत और पाकदामनी का सवाल है। हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम उसको इस अल्फाज से ताबीर कर रहे हैं, इस लफ्ज से ताबीर कर रहे हैं कि मैंने खयानत नहीं, गोया ये बता रहे हैं कि किसी तरह की बेहयाई का, बेशर्मी का काम अंजाम देना, गुनाह का और नाफरमानी का काम करना, ये भी अल्लाह रब्बुल इज्जत के साथ एक तरह की खयानत। जो अमानत अल्लाह तबारक व तआला ने
काम शरीरिया को पूरा करने की शक्ल में हमें अता की है उस ब्रह्म में ध्यान है। इन्ना अरदना अमानत अल समावात वल अर्द वल जिबाल, कुरान कहता है हमने अमानत को पेश किया आसमानों पर, जमीन पर, पहाड़ पर। ये अमानत क्या? शरीयत मुतहरा के जितने अहकाम है वो सब अमानत है। उस अमानत को पहाड़ों के सामने पेश किया गया, जमीन और आसमान के सामने पेश किया गया। कुरान कहता है कि उन्होंने इसके उठाने से इनकार कर दिया और डर गए। इंसान ने इस अमानत को उठा लिया कि हम अल्लाह के अहकाम की पाबंदी करें। अब अल्लाह तबारक व तआला इम्तिहान लेना चाहते हैं, आजमाना चाहते हैं कि हम इस अमानतदारी को पूरा कर रहे हैं या उसमें खयानत कर रहे हैं। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं अल-मुस्तशारु मुतवल्लुन। अमानतदारी सिर्फ माल का नाम नहीं, किसी से कोई मशवरा लिया जा रहा है वो भी अमानत। कोई आदमी हमसे किसी बात के मुताबिक पूछ रहा है, अब उसको कैसा मशवरा दिया जावे ये भी अमानतदारी है, और उस मशवरे को किसी और के सामने बयान न किया जावे ये भी अमानतदारी। अगर उसका तस्करा लोगों के सामने कर दिया या ये कि उसको ऐसी बात बतला दी कि जिसमें उसका किसी तरह का नुकसान हो रहा था, तो ये भी गोया हमने एक तरह की खयानत का इर्तिकाब। अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम फरमाते हैं अल-मजालिस बिल अमान, आपस की मजलिसें ये भी अमानत हुआ करती है। मजलिस में होने वाली गुफ्तगू और बातचीत को दूसरों के सामने जिक्र करना ये भी गोया एक तरह की अमानत का ख्याल। गोया अमानत के ये सारे मफहूम है, अमानत इन सब में शामिल है। हम किसी जगह मुलाजमत कर रहे हैं उसमें सच्चाई के साथ अमानतदारी के साथ काम करना ये भी एक तरह की अमानतदारी, और उसमें झूठ और धोखा ये भी एक तरह की खयानत। पीर दुर्गवार अहमद मशवती दामोदर का उमर आलिया ने अपने एक मुतालिक का एक दोस्त का वाकया जिक्र किया है कि वो पेशे के एतबार से वकील थे, एडवोकेट थे, और वकालत का पेशा हर शख्स जानता है कि झूठ और धोखे के बगैर ये चलता नहीं। अब हमारे के साथ उनकी निस्बत हो गई और उन वकील साहब ने इस बात का पक्का इरादा कर लिया कि मुझे अपनी वकालत में झूठ नहीं बोलना है, धोखा नहीं देना। उनकी बीवी भी मुलाजिम थी, मुलाजिमा थी, वे भी डॉक्टर थी। अब उन्होंने पक्का इरादा तो कर लिया मगर लोग कहने लगे जरा सोच करके ये कदम उठाना, क्या करने जा रहे हैं, ये वकालत का पेशा है, ये झूठ और धोखे के बगैर, खयानत के बगैर चल ही नहीं सकता। उन्होंने कहा नहीं, मुझे तो इसी तरह करना है। चुनांचे उन्होंने ये ऐलान कर लिया कि जो आदमी भी मेरे पास मुकदमा लेकर के आएगा अगर उसका मुकदमा सच्चा होगा, अमानतदारी पर मबनी होगा, मैं उस मुकदमे को पूरी कुव्वत के साथ, ताकत के साथ लड़ूंगा, और अगर उसमें किसी भी तरह की खयानत होगी, धोखा होगा, तो दौरान मुकदमा ही उसको लोगों के सामने पेश कर दूंगा, जाहिर कर दूंगा। लोग अपना मुकदमा ले जाने से डरने लगे। कुछ महीने तो ऐसे गुजर गए एक भी मुकदमा उनके पास नहीं आया। लोग चिनी गोइयां कर रहे हैं कि मजनून हो गया है, पागल हो गया है, इतना अच्छा माल कमा रहा था, रकम मिल रही थी, और ये किसी के वरकराने से ये कहां फंस गया। मगर वकील साहब डटे हुए थे। चंद महीने गुजर जाने के बाद बीवी ने ये मशवरा दिया कि अच्छा आप झूठ और धोखे से कोई काम करना नहीं चाहते तो फिर ऐसा कीजिए कि आप वकालत का पेशा छोड़ दीजिए, कोई और काम इख्तियार कर लीजिए, तैयार कारोबार कर लीजिए, कोई और मुलाजमत इख्तियार कर लीजिए। वकील साहब कहने लगे नहीं, वकालत ही करनी,
और वो भी सच्चाई के साथ, ईमानदारी के साथ ही करनी है, झूठ और धोखे के साथ नहीं करनी। साल गुजर जाने के बाद आहिस्ता आहिस्ता जो लोग दीनदार थे, मुत्तकीन सुन्नत थे और उनके मुकद्दमे भी सच्चे थे, वो लोग ये सोचने लगे कि हमारा मुकद्दमा तो सच्चाई पर मबनी है, उसमें किसी तरह की खयानत और धोखा नहीं है। क्यों ना हम ऐसे आदमी के साथ कि जो सच्चाई के साथ लड़ना चाहता है, हम उसके सामने पेश करें, उसकी भी मदद हो जाएगी, उसका भी तआवुन हो जाएगा और हमारा मुकदमा भी आसानी के साथ कामयाबी तक पहुंच जाएगा। चुनांचे जो लोग अच्छे थे, दीनदार थे, अब वो लोग उस वकील साहब के सामने अपना मुकदमा पेश करने लगे। अब जज के सामने भी ये बात मशहूर हो गई कि ये आदमी जो लड़ता है मुकदमा सच्चाई ही के साथ लड़ता है। यहां तक के बहुत जल्द ये अपने मुकदमे में कामयाब होने लगे और बड़े बड़े अमीर, बड़े बड़े दौलतमंद, मालदार लोग अपने मुकदमे इस वकील साहब के पास लाने लगे। यहां तक के जजों के सामने भी ये बात मशहूर हो गई कि इससे ज्यादा सवाल की जरूरत नहीं, ये जो कहता है सच्चाई ईमानदारी के साथ ही कहता है। एक आरसा गुजरने के बाद जजों के दरमियान इम्तिहान हुआ कि नया जज किसको बनाया जाए, उसमें यही वकील साहब कामयाब हो गए और अब तक ये खड़े होकर के दलीलें पेश कर रहे थे अल्लाह तबारक व तआला ने इनकी सच्चाई की बुनियाद पर, इनकी ईमानदारी की बुनियाद पर इन्हें जज की कुर्सी पर बिठाया। जाहिर एतबार से हमें ये नजर आएगा कि हम सच्चाई के साथ काम करेंगे, हम ईमानदारी के साथ काम करेंगे, उसमें हमारा नुकसान होने वाला है। इब्तिदा में कुछ थोड़ा बहुत नुकसान नजर भी आएगा, मगर नतीजा और अंजाम के एतबार से अगर देखेंगे तो अल्लाह तबारक व तआला अंजाम के एतबार से ऐसे आदमी को दुनिया में भी हर तरह की बरकतों से, हर तरह के नफे से, हर तरह के अनवार से नवाजेंगे और आखिरत की हमेशा हमेशा की जिंदगी की कामयाबी का तुम्हारा उस पर अल्लाह तबारक व तआला ने किया हुआ ही। इस वजह से हमारे लिए ये जरूरी है कि अल्लाह तबारक व तआला ने मुख्तसर सी ये जिंदगी दी है और उसमें मुख्तलिफ एतबार से हमारे सरों पर बहुत सारी जिम्मेदारियां आई की हुई है। हम जिस शोबे में रह करके भी जिस तरह का भी काम कर रहे हो उसमें पूरी तरह की ईमानदारी का और पूरी तरह की सच्चाई का ख्याल रखे, हर तरह की खयानत से, धोखे से अपने आप को बचाने की फिक्र करे। अल्लाह तबारक व तआला जिंदगी के हर मामले में हमें ईमानदारी के साथ काम करने की तौफीक अता फरमाए। आमीन व आमीन।